सो गाइस आप देख सकते हो Z900 बंद पड़ गई है, इसकी बैटरी बोल गई शायद, स्टार्ट नहीं हो रही है। मोड़ो। अबे दूसरा डलेगा ही नहीं इसका, क्यों? लॉक रहता है, खड़ी बाइक में नहीं डलता दूसरा। चल के डल जाएगा, हल्का सा जाके तक मारियो पहले। चल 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 हो गई। सो व्हाट इज अप यूट्यूब, नमस्ते, वेलकम बैक टू माय न्यू व्लॉग। हम जा रहे हैं आज संडे नाइट पे, सनराइज हो चुका है तो कितना सुंदर हो रहा है। तो गाइस मेरी MT-15 अभी तक ठीक नहीं हुई है, सो अब से कुछ टाइम तक व्लॉग 390 पे आएंगे या किसी और बाइक पे। सो गाइस हम पहुंच चुके हैं पेट्रोल पंप। हम स्टार्ट कर रहे हैं अपनी राइड। ये खड़ी है हमारी 390 Z900 और GT। हम 3 जा रहे हैं आज, क्योंकि बाकी सब तो बिजी हैं और एक ग्रुप आएगा हमारा लेट। आज तो हमारा मूड है एकदम धीरे धीरे चलने का, ज़्यादा हम तेज़ चलाएंगे नहीं। और हम जल्दी आ चुके हैं, हमें रश भी ज़्यादा नहीं मिलेगा इस रोड पे आज। भाई कितने पत्थर आ रहे हैं उनके।
भाई व्यू देखो यार तुम। और ये आ गई लैंडस्लाइड एरिया। भाई एम्प्टी होती ना मेरी अभी तो मतलब एक एक पत्थर महसूस होता मुझे। KTM के सॉकर से लेके इंजन तक बढ़िया है, बट ये है कि रिलायबिलिटी नहीं है बस। पता है मैं पूरी रात नहीं सोया हूँ और अभी मैं इतना एनर्जेटिक फील कर रहा हूँ ना, इतना फ्रेश फील कर रहा हूँ, क्योंकि एक तो मौसम इतना बढ़िया, ना ज़्यादा ठंड ना ज़्यादा वो, क्योंकि अभी विंटर्स चल रही है और ठंड इतनी नहीं है अभी इस टाइम। और खाली रोड्स, पहाड़ों में अपने दिल के करीब दोस्त, हमारे मित्र मिल गए। बढ़िया लग रही है। ये देखो भाई हमारे मित्र हार्ले लेके आए हैं अपनी नई। हार्ले की भी अलग ही फील है। A few moments later. और निकल रहे वापस। बहुत सारे बाइकर्स आ रखे हैं यहाँ। देखो नई खड़ी है GS 1300 6R, हार्ले, कॉन्टिनेंटल, S1000, निंजा 1000। बहुत सारी बाइक्स है, सारी अच्छी बाइक्स आ रखी हैं और अच्छे ग्रुप्स आ रखे हैं आज। विंड नॉइज आ रही है यार, इसका मेरे को जुगाड़ करना पड़ेगा यार, थोड़ा एडजस्ट कर लेना इस व्लॉग में। अगले व्लॉग तक मैं ठीक कर दूंगा इसका। जितनी भी विंड नॉइज आ रही है इसे और कम कर दूंगा। गड्ढा आ गया था भाई। गाइस ऐसे ही आराम आराम से जा रहे हैं हम घर। अगर आपको ब्लॉग पसंद आया हो तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब, और भाई कमेंट कर देना, क्योंकि आप लोग अप्रिशिएट करते हो तो बहुत अच्छा लगता है। और मिलता हूँ अगले ब्लॉग में बढ़िया क्वालिटी कंटेंट के साथ। बाय बाय।